हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर गार्गी कौल अपने चैनल पे आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। जैसे कि आपको पता ही है कि आजकल एयर में कितना प्रदूषण हो गया है। बहुत सारे व्हीकल चलते हैं, स्मोक है, बहुत सारी मिक्स्ड जो पॉइजनस गैसेस हैं, इनके कारण अक्सर एलर्जिक अस्थमा, एलर्जिक ब्रोंकाइटिस और एलर्जिक राइनाइटिस यानी कि जिसको जुकाम कहा जाता है, छींकें बहुत आती हैं, ये प्रॉब्लम्स बहुत कॉमन हो गई हैं। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसी प्रेपरेशन लेके आई हूँ जिससे कि आप इन सभी चीज़ों से निजात पा सकें, पर्टिकुलर जुकाम और छींकों पे। ठीक है, तो उसके लिए मैंने जो चीज़ें ली हैं मैं पहले आपको उनके बारे में बताऊंगी। मैंने ली है 100 ग्राम बादाम की गिरियाँ। इनमें 3 फैटी ओमेगा एसिड्स होते हैं, प्रोटीन से भरपूर हैं, इम्यूनिटी को इंक्रीज करने का काम करते हैं। दूसरी चीज़ मैंने ली है काली मिर्च यानी कि ब्लैक पेपर। ब्लैक पेपर त्रिदोष शामक है, ये दीपन पाचन है। दैट मीन्स ये जो दोष विकृत हो गए हैं उनका अच्छी तरह से पाचन भी करेगी। थर्ड चीज़ ली है मैंने इलायची, जिसको कि हम कार्डामोम कहते हैं। ये एंटी बैक्टीरियल गुणों से भरपूर होती है और एंटीऑक्सीडेंट भी है। और मैंने फोर्थ चीज़ ली है पॉपी सीड्स, जिसको हम हिंदी में खसखस बोलते हैं। ये स्त्राव शोषक है यानी कि एस्ट्रिंजेंट का काम करती है। इसमें पोटाशियम, कैल्शियम, कॉपर, जिंक की भरपूर मात्रा है। ये बोन्स को स्ट्रॉन्ग करती है। दैट मीन्स जो हमारी नाक में मैक्सिलरी बोन का पार्ट आता है जिसमें मेटासिस एंड कॉन्कास होते हैं, ये उनकी म्यूकस मेम्ब्रेन को और उनकी बोन को पावर देने वाली होती है। तो एंड लास्ट फिफ्थ इज मिश्री। ये देखो धागे वाली मिश्री ली है, वो जो छोटी छोटी चौरस मिलती है वो नहीं लेना। इसी में ही इसको हमने क्यों लेना है, क्योंकि इसमें कोई केमिकल यूज़ नहीं होता। दैट इज़ द प्योरिएस्ट वन। और ये कफ का नाश करने वाली होती है और ये हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने वाली होती है। तो क्या करना है, हमने इन सभी चीज़ों को ग्राइंड करना है अलग अलग से। आप पॉपी सीड्स को थोड़ा हल्का सा रोस्ट करके भी कर सकते हैं, एज इट इज़ भी कर सकते हैं, ये आपकी मर्जी है। और इन सभी चीज़ों को मिला के एक आपके पास ऐसा पाउडर बनेगा। बरसात का मौसम चल रहा है, अगर आपने मिश्री इसमें मिक्स करनी है तो एयर टाइट बॉक्स में रखें, नहीं तो मिश्री को ग्राइंड करके आप अलग भी रख सकते हैं। तो प्रयोग कैसे करना है, हमने हाफ चम्मच सुबह, हाफ चम्मच शाम को दूध के साथ लेना है। इससे अगर आप 8-10 दिन कंटिन्यू लोगे तो आपको अपने आप में ही चेंज पता लगनी शुरू हो जाएगी। तो ये एक ज़बरदस्त प्रेपरेशन है ज़ुकाम और छींकों के लिए। काइंडली आप करके देखना, 1 महीने के बाद मुझे इसका फीडबैक देना। अब मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरे द्वारा बनाई गई प्रेपरेशन अच्छी लगी होगी और आप अपने घर में एंटीबायोटिक्स और एंटी एलर्जिक मेडिसिन को छोड़ के इसको प्रयोग करेंगे और बहुत सा लाभ उठाएंगे। अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारियाँ अच्छी लग रही हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू वेरी मच।